अनु आप स्कूल के बिठा लगी तो उनने मेरी एक भी गल नहीं सुनी। तो वो सीधा थे आके गर्मी होके आए सी पता नहीं कि सीधा कहना सर नू बाहर कर दो। इदा का माहौल उनने बनाया सी, वो इस तरह कर रहा सी कि मैं हो नहीं आके इनू मार के जाना, टोक के जाना, मत्थे ते बंदूक मारनी, मैं हो नहीं मारूंगा। वो ये भी कह रहा सी कि मैं परिवार के ताड़े किसी नू बचन देना। ਹਾਂਜੀ, ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਜੀ? ਸਰ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹੈ ਨੀਤੂ ਚੌਹਾਨ। ਅਤੇ ਇਹ ਸਕੂਲ ਚਲਾਉਂਦੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ? ਹਾਂਜੀ, ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਸਾ ਸਕੂਲ ਚੱਲਦਾ ਸਾਡਾ ਮਿਡਲ ਤੱਕ। ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਸਕੂਲ ਦਾ? ਇਸ ਸਕੂਲ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਧੰਨ ਬਾਬਾ ਭਾਈ ਝਾੜੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਪਬਲਿਕ ਸਕੂਲ। ਅਤੇ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਆ ਜਿਹੜੀ CCTV ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਲੜਕਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੁੱਟਮਾਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ? ਹਾਂਜੀ ਸਰ, ਉਹ ਸਕੂਲ ਲੱਗਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਇਆ 1.5 ਘੰਟੇ ਪਹਿਲਾਂ। ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ? ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਗੁਰਜੰਟ ਸਿੰਘ, ਰਾਮੂਵਾਲ ਤੋਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਬੱਚੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਛੋਟੀ ਕਲਾਸਾਂ 'ਚ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਉਹ ਆਇਆ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬੂਆ ਖੋਲੋ, ਅਸੀਂ ਖੋਲ੍ਹਤਾ। ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਮੱਥੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ, ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਮੱਥੇ ਲਗੋ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਹਸਬੈਂਡ ਤੋਂ ਮਿਲ ਕੇ ਜਾਇਓ। ਤੇਰੀ ਫੀਸ ਵੀ ਲੈਣੀ ਹੈ, ਲੈਣ ਦੇਣਾ ਸਾਡਾ ਵਾਵਾ ਲੈਣ ਦੇਣਾ, 27,000 ਰੁਪਏ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੈਲੈਂਸ ਹੈ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਫੀਸ ਦਾ ਕੁਛ ਕਰੋ ਮਸਲਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਲੋਡ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਦਾਦੀ ਜੀ ਪੂਰੇ ਹੋ ਗਏ, ਬਹੁਤ ਸਾਨੂੰ ਖਰਚਾ ਪਿਆ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਆਫਿਸ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਬਿਠਾਉਣ ਲੱਗੀ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਵੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ। ਅਤੇ ਉਹ ਸਿੱਧਾ ਉੱਥੇ ਆ ਕੇ ਗਰਮੀ ਹੋ ਕੇ ਆਏ ਸੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਿੱਧਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਸਰ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢੋ, ਮੈਂ ਦੇਣੀ ਉਹਨੂੰ ਫੀਸ, ਆ ਜੀ ਦੇਖ ਕੇ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਧੱਕਾ ਮਾਰਦੇ ਹੋਏ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦੇ ਹੋਏ ਸਿੱਧੇ ਸਾਡੇ ਹਸਬੈਂਡ ਨਹਾ ਰਹੇ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਆ ਕੇ ਫੜ ਲਿਆ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਬਹੁਤ ਗਾਲੀ ਗਲੋਚ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਮਾਰਨ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਾਰ ਵੀ ਦੀ ਉਹਨੇ, ਧੱਕਾ ਮੁੱਕੀ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਬਾਵਾ, ਅਤੇ ਬਾਅਦ 'ਚ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਵੀ ਲਾਤ ਮਾਰ ਕੇ ਗਿਆ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਗਲਤ ਬੋਲਿਆ। ਕੋਈ ਇਤਲਾਹ ਦਿੱਤੀ ਇਸ ਬੰਦੇ? ਹਾਂਜੀ, ਇਤਲਾਹ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਥਾਣੇ? ਹਾਂਜੀ, ਅਸੀਂ ਉਸੇ ਦਿਨ ਗਏ ਸੀ ਥਾਣੇ, ਆਪਣੇ ਜਿਹੜਾ ਥਾਣਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕੈਮ ਕਰਨ, ਅਤੇ ਸਾਡੀ ਅਜੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਸੁਣਵਾਈ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਸੀ। ਮਤਲਬ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਉਹਨੇ ਬਣਾਇਆ ਸੀ, ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਹੁਣ ਹੀ ਆ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਮਾਰ ਕੇ ਜਾਣਾ, ਟੁੱਕ ਕੇ ਜਾਣਾ, ਮੱਥੇ 'ਤੇ ਬੰਦੂਕ ਮਾਰਨੀ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਹੀ ਮਾਰੂੰਗਾ। ਉਹ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਪਰਿਵਾਰ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬਚਨ ਦੇਣਾ। ਕੋਈ ਵੀਡੀਓ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ, ਇਹਦੀ ਕਲਿੱਪ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਪ੍ਰੂਫ ਵੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਹੈ ਔਫੀਸਰ ਜਿਹੜੇ ਖੇਮ ਕਰਨ। ਕੀ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਤੋਂ? ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹੀ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ, ਸੇਵਾ ਜੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸਾਡਾ ਕੰਮ, ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਚਲਾਉਣ ਦੇਵੇ। ਔਰ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਖਤਰਾ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਮੰਡਰਾ ਰਿਹਾ, ਮਤਲਬ ਲੋਕ ਇੱਦਾਂ ਧਮਕੀਆਂ ਦਿੰਦੇ ਬਾਹਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਇਹ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸਾਨੂੰ ਨਿਆਂ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਡਰ ਹੈ ਕਿ ਕਈ ਕੋਈ ਸਕੂਲ 'ਚ ਆ ਕੇ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜਾਂ ਸਕੂਲ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜਾਂ ਫਿਰ ਟੀਚਰ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ, ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਜਾਨ ਮਾਲ ਦਾ ਖਤਰਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਦੋਵੇਂ ਬਾਹਰ ਰਹਿੰਦੇ, ਰੋਜ਼ ਅਪ ਡਾਊਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਹਾਂਜੀ ਸਰ, ਕੀ ਨਾਂ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ?
मेरा नाम सरदार अमरीत सिंह साबका सरपंच। हाँ जी सरपंच साहब, एक तुहाडा जिहड़ा लड़का है गुरजंट सिंह तुहाडा लड़का है। हाँ जी। एक स्कूल है रत्तो के भाई झाड़ू साहब स्कूल आ। हाँ जी। उहदे प्रिंसीपल ने जिहड़े इल्जाम लाए ने कि तुहाडे लड़के ने स्कूल दे विच दाखल हो गए उहदे नाल कुटमार की है, की मामला सारा जी? मामला सर इस तरह जी, बच्चे मेरे पोतरे पढ़ते इत्थे, ते मैं ना झूठ मारिया ना मारना, मेरे थोड़ी जी फीस उन्हां दी देण वाली रहिंदी आ, क्योंकि मेरी घर की जी वाइफ सी वो बीमार हो गई, 8-9 लाख रुपया मेरा लगा, मैं थोड़ा जिहा थले लग गया हाँ, 2-12 हज़ार रुपया इन्हां दा रहिंदा, जिहदे विच्चों असीं इन्हां नूं इह कहा सी कि मैं हाँ मैं तैनूं हौली हौली करके पैसे दे दूँ, पैसे तेरे नहीं मैं रखने, तो बच्चे पढ़ाई आ, बच्चे भी ने मेरे आप मेरे घर आ के मेरे बच्चे ले, मैं नहीं बच्चे दिता, मैं हाँ भी बच्चे तेरे बइया ने पा के नहीं खुश, इन्हें बड़िया सानू आपके दिल दिया चंगी तरीफा कर करके आ सू मन मोह मा के इन्हें सानू आप खिंच लिया, खिंच के इन्हें बच्चे साढ़े जाते बच्चे मैं छड़न जाने, साढ़े पैसे रेंदे थोड़े जे, एक दिन मैं छड़न गया तो मेरे ना ने थोड़िया जी गल्लां कीतियां, पर मैं यदि गल का कोई गौर नहीं किया, इन्हें मैनू भी कहा भी घर के सारे कुत्ते होंगे आ, तो बाहर पता लगता हूँ जो कुत्ता बहर किसू पवे, तो इस तरह मैं बच्चे मेला सी बच्चे छड़ के आ गया, मैं गुरद्वारा साहब सेवा करदा बाबे वीर सिंह दे उत्थे कार सेवा लैने नाल, ते इस करके मेथों पैसे 4 दिन अगर पिछा हो गया, मेरा बच्चा जिहड़ा भी वो बच्चे छड़न गया, मेरा पोत्र गुरजंट सिंह बच्चे छड़न गया, तो 8 बजे टाइम सी उन्हें छड़ के भी कितने जाना ही, टाइम जिहड़ा 8:30 to 9 तो स्कूल लगता, 1/2 घंटा पहला चले गया बच्चे लैके, वो छड़ के पिछा मुड़िया ये आंदा भी इनू घेरो इनू खिलारो खिलारो बाहो इन छड़ के चोरा हूँ भाग चलिया भाग चलिया भाग चलिया, उन्हें हाँ भी कि गलों मैं चोरा हूँ भागदा जितों इन्हें बहस सही हो गई है, कोई गल नहीं कोई बात नहीं हो रही, पैसे का जो देना 10-12 हज़ार जरूर देना आप ही देना, कोई कुटमार नहीं हुई, कोई कुटमार नहीं कोई गल नहीं बार नहीं हुई, ये बंदा जरा ये वद घट बोलता शब्द ज्यादा, तो बच्चों मेरे पोत्रा इन्हें एक दिन वर्दी तो कुटिया, उदन दे मेरे बच्चे घर डिगे, मेरे बच्चे जाते ही नहीं, मेरे पोतरे सहमे पे अंदर जाके मंजिया ने वेख लो, हूँ वेख लो मंजा के रजाइया के उत्ते पे ने डिगे पे ने, जो बनती आ कानूनी कार्रवाई इतने होनी चाहिए आ, ये इन्हें स्कूल खोलिया पहला जो स्कूल आ जरा यह नजायज़ स्कूल है, ये उधर भी कतल करके आया आपके इलाके इधर भी सूँ धमकिया दिता, मैं ए जूं फलान मैं कि हूँ कख नहीं समझा, हथियार भी मैं को रखे आपके। हाँ जी सर की नाम है? मेरा नाम हरी शंकर उमराव है। कि स्कूल की हो तो की स्कूल से? मैं स्कूल से एज ए प्रिंसीपल पोस्ट मेरी है। कि मामला है जो एक वीडियो एक जो लड़का है स्कूल आके कुटमार, जो लड़का है ना रामूवाल का गुरजंट नाम का लड़का है, उनके बच्चे यहाँ पर पढ़ते हैं, और जैसे वो स्कूल के 1.5 घंटे पहले आ गया और गेट खोलने के लिए कहा तो मैडम ने गेट खोल दिया, उसके बाद में फिर उसने बोला कि सर कहाँ हैं, मैडम ने बोला ऑफिस में जाके आप बैठ जाइए, मैं अभी सर से आपकी बात कराता हूँ, फिर उसके बाद उसने बोला नहीं मुझे सर से ही बात करनी है, मैडम ने थोड़ी फ़ीस के बारे में उसको बताया, उसने बोला कि मैं सर को फ़ीस देना, अभी सर को बुलाओ पहले बाहर निकाल दो, तो सर जैसे ही बाथरूम में ना रहते तो उसने किसी की नहीं सुनी और आके सीधे सर को फड़ लिया, मैं आंटी मुझे दौड़ के आई बुलाने, मैं जब नहीं था तो आंटी मुझे बुलाने आई, तो जब सर को वो पकड़े हुए था फिर उसको मैंने पकड़ा, और सारी वीडियो आप फुटेज में देख सकते हो, सारा रिकॉर्ड कैमरे से कैद होया है, और फिर जाके मैंने उसको लेके गया, मैंने बीच बचाव किया, फिर अंदर से उसको मैं बाहर ले गया, सर ने फिर कपड़े अपड़े पाए, सपड़े सर कपड़े नहीं पाए थे क्योंकि सर नहा रहे थे, फिर जाके मैंने गेट के उसको बाहर किया, फिर भी नहीं वो मानता, फिर जाके अंदर फिर से आ गया, फिर लोग बाहर आ गए, फिर चला गया, फिर मैं भी अंदर चला गया, फिर मुड़ के बाद में फिर से आया, मुझे नहीं पता था मैं अंदर चला गया, जब दोबारा से मुड़ के आ गया फिर शायद वो वीडियो में देखा है आपने कि उसने फिर से दोबारा से लात मार दी। कोई इत्तला दी है पुलिस को इसका? हाँ दिए हैं ना, थाने में जाके सर ने मैडम दोनों गए थे, उन्होंने FIR दर्ज कराई है अभी तक, लेकिन प्रूफ सर को किसी ने दिया नहीं। FIR हुई है कि कंप्लेंट की है? कंप्लेंट की FIR करनी थी। कंप्लेंट है? हाँ। कोई अभी तक FIR हुई नहीं, कंप्लेंट की थी अभी। कार्रवाई हुई है कभी? अभी तक तो कोई कार्रवाई नहीं। क्या मांग कर रहे हैं? सरकार से मैं यही मांग रहा हूँ कि जो स्कूल चल रहा है इसका स्टाफ और बच्चे और इनका जो सर का पूरा परिवार है उनके लिए सुरक्षा प्रदान करें, सरकार से मेरी यही। सर मेरा नाम ध्रुव सिंह चौहान है। सर मेरे स्कूल का नाम सर धंधन बाबा भाई झाड़ू साहब जी पब्लिक स्कूल रत्तो के गुरुद्वारा है, और मैं एक छोटा सा स्कूल चला रहा है, नर्सरी तो लेके 8वीं जमात तक का स्कूल है, 50-60 बच्चे साढ़े को पढ़ते हैं इस टाइम, तो एक बंदा है रामूवाल का, उन्होंने
बच्चे पढ़ते हैं, रंजीत सिंह उन्हों का नाँ है। तो रंजीत सिंह का भरा आया सी अपने बच्ची नूं छड़ने वास्ते स्कूल, उसका नाँ है गुरजंट सिंह। तो सर वो स्कूल टाइमिंग तो 2 घंटे पहले ही आ गए सी, तो उन्होंने असी वेट कराया, बिठाया उन्होंने, वो दफ्तर खोली कि बीर जी बैठो तुसी दफ्तर में। वो दफ्तर में बैठी नहीं, और मैडम ने कहा बीर जी तुसी पहला आ गए तो दफ्तर खोलते हैं, बैठो और फीस बारे भी ताड़े तो गल करनी है। काफ़ी समय हो गया, 8-9 महीने हो गए बच्चे पढ़ाते पढ़ाते, उन्होंने 27,000 असी फीस लेनी सी। तो सर उन्होंने फीस तो सानू नहीं देती, वो कहने लगे बोले फीस मैं मास्टर नू देनी है, तुसी कौन होंगी मैं फीस पूछने वाली। तो साड़ी मैडम ने उन्होंने बाबा रिक्वेस्ट करके बिठाने की कोशिश की थी, पर वो कहने लगे मैं मास्टर नू ही मिलना है। तो सीधा बोकल अपनी बार जो मोबाइल से रखी सी बच्ची नू बाहर ही खड़ा रखिया, सीधे साढ़े को मैडम ने मेरी मैसेज ने भी किया कि वो स्नान कर रहे हैं, असी तुहानू मिलवा देने हैं। तो वो सीधे मेरे को अंदर धक्का मार के बूए नू और मैडम नू गालें कटते हुए, मैनू गालें कटते हुए और मेरी बाथरूम बच्चे आ गया जिते मैं स्नान कर रहा सी, उत्थे आके है ना मेरे नाल कुटमार करन लगे कि मैं तुहानू फीस देनी है, फीस मंगते हो इस तरह की, और गंदी गंदी गालियाँ कही। और ये वीडियो है तुहाडे कोल? सर मेरे को सारी वीडियो है, सारी CCTV की फुटेज मैं थाने जाके SHO साहब नू दी है, दरखास्त कराई है, और उन्होंने सारे अधिकारियों नू फुटेज भेजी है CCTV कैमरे की। कार्रवाई हुई? सर अजे तक कोई कार्रवाई नहीं भाई। सर वो अजे कहने लगे कि मैं तुहानू है ना तुम चल जाओ, पुलिस मगरों भेजदा है, बाद में पुलिस आनी है, 2 दिन हो गए अजे तक कार्रवाई नहीं हुई। और वो बंदे जदों मर्जी इन्ना खतरनाक हैंगे, जब भी बच्चों नू लेना आना कोई धमकाते हैं, पिस्टल अवैध नंबर के अवैध हथियार लेके भी सर आते हैं स्कूल के बिचकर, और बोलते हैं कि मैं तुहानू गोली मारनी, मेरा कोई CCTV कैमरा कोई पुलिस प्रशासन कुछ नहीं कर सकता, और मैं ताड़े परिवार नू जान से मार देना इस बच्चिया में, स्कूल टाइम में गोली मार के जाऊँगा। प्रशासन से क्या मांग कर रहे हैं? सर प्रशासन से मैं सर ये मांग कर रहा है कि SHO साहब ने अजय थाने प्रभारी साहब ने सुनवाई नहीं की थी, ऐसे SSP साहब अगर कृपा करें वो मदद करें कि ये इस तरह के अपराधी बंदे नू फड़ के उचित कार्रवाई करें।